Good morning, students. Welcome back to another class of and study of animal tissues, right? So in the last class, we spoke about muscular tissue. We spoke about skeletal muscles. Some skeletal muscles के बारे में. We spoke about the covering of the skeletal muscle. है ना? Skeletal muscle is belly shaped. It is considered to be belly shaped. Right, it is considered to be spindle shaped, जिसमें एक broad belly region होता है, and we also spoke about the structure TS of the skeletal muscle, जिसमें हमने outer covering of the skeletal muscle is called as epimysium. उसके अंदर there are bundles of muscle fiber, and these bundles of muscle fibers are called as fascicle. इस fascicle को cover करने वाले tissues को हम क्या बोलते हैं? Perimysium, which are both of them are dense irregular connective tissue. Whereas when you talk about the endomysium, endomysium is surrounding the muscle fiber. Endomysium is surrounding the muscle fiber. Correct? Muscle, but endomysium is a type of areolar connective tissue. तो ये हमने बात किया था. Then we also spoke about different binding patterns. Correct? हमने structure of myofiber बात किया था. Structure of myofiber. उसके बाद हमने नहीं structure of myofibril बात किया था. Because myofiber is the smallest anatomical unit, मतलब smallest single cell को मैं बोलूँगा myofiber या muscle fiber. उसके अंदर होते हैं myofibrils. ये भी हमने बात किया था. What are myofibrils made up of? Myofilaments. Myofilaments क्या है? Thick filament and thin filament. What is thick filament standing for? Thick filament comprises of only myosin, and thin filament comprises of actin, troponin and tropomyosin. ठीक है? इन थिक एंड थिन फिलामेंट की स्लाइडिंग ऑन टॉप ऑफ ईच अदर, थिक एंड थिक फिलामेंट की स्लाइडिंग ऑन टॉप ऑफ ईच अदर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर मसल कॉन्ट्रैक्शन. ठीक है? देन वी आल्सो स्पोक अबाउट स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन, दैट इज सार्कोमियर. एनीथिंग एंड एनीथिंग रिलेटेड टू द सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द मसल फाइबर इज एसोसिएटेड विद सार्को. तो साइटोप्लाज्म इज सार्कोलेमा. साइटोप्लाज्म इज सार्कोप्लाज्म. प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज सार्कोलेमा. एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम इज सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम. ठीक है? फिर हमने ये भी बात किया था कि एट सर्टेन प्लेसेस में टॉक अबाउट द मसल फाइबर, एट सर्टेन प्लेसेस द मसल फाइबर का जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है दैट शोज अ इनवर्ड इन्वेजिनेशन. दैट इनवर्ड इन्वेजिनेशन इज कॉल्ड एज की ट्यूब्यूल, दैट इज ट्रांसवर्स ट्यूब्यूल. ठीक है? So now what we have to talk about is something called as, अब ये कौन सी इनकी प्रॉपर्टी क्या है? That they are voluntary muscle fiber, right? They are voluntary muscle fiber. That means they require, they are associated with voluntary muscle fiber है, तो they are associated with your brain. For every contraction and relaxation, you require impulses from coming from your brain. Okay. So now what we have to talk about is something called as one motor unit. What do you mean by one motor unit? Motor unit का definition क्या है बेटा? It is one motor unit है ना? तो motor, motor referring to motor neuron, correct? एक motor neuron कितने सारे muscle fiber? Understand this. One motor neuron supplies can supply number of muscle fibers, right? So a association, a union. What is it? What is one motor unit? One motor unit is an association of one motor neuron and the number of muscle fibers it innervates. ठीक है? Association of one motor neuron मतलब एक motor neuron आया. एक motor neuron बहुत सारे branches, एक motor neuron के बहुत सारे axonal branches होंगे, right? So ये axonal branches बहुत सारे muscle fiber को stimulus supply करेगा. This is one muscle fiber, ये दूसरा muscle fiber है, ये तीसरा muscle fiber है, ऐसे बहुत सारे muscle fiber को supply करेगा. So this particular unit, what are these? These are muscle fibers, right? So ये muscle fibers को ये innervate करेगा. Let's alternate dark and light band so that it becomes very clear.
So this association is called as one motor unit. ठीक है, इतना आपको समझ गया बेटा, one motor unit. अब ये one motor unit, let's try to understand. अब electrical impulse is coming from this motor nerve. What is this? This is a motor neuron. तो इलेक्ट्रिकल इंपल्स आया, इलेक्ट्रिकल इंपल्स इज नथिंग बट इलेक्ट्रिकल इंपल्स इज चार्जिंग अप, मतलब टेक्निकली दैट प्रोसेस ऑफ चार्जिंग अप, चार्जिंग अप हियर रेफर्स टू एक्साइटिंग द इलेक्ट्रिक, एक्साइटिंग द मसल फाइबर. सो द प्रोसेस ऑफ एक्साइटिंग द मसल फाइबर, इस प्रोसेस को मैं बोलूंगा डीपोलराइजेशन. करेक्ट, देयर इज डीपोलराइजेशन, सब हम पढ़ने वाले हैं इन द चैप्टर कॉल्ड एज नर्वस कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन. अभी के लिए सिर्फ इतना याद रखो बेटा, इलेक्ट्रिकल इंपल्स को हम बोलेंगे एक्शन पोटेंशियल. ठीक है, पोटेंशियल, एक्शन पोटेंशियल, दैट इज कॉल्ड एज द इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस. एंड व्हाई इज द इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस बीइंग प्रोड्यूस्ड? इट इज प्रोड्यूस्ड बाय द प्रिंसिपल आयंस. व्हाट आर द टू प्रिंसिपल आयंस? सोडियम एंड पोटेशियम. ठीक है, सो अगर तुम्हारा न्यूरॉन एक्साइटेड है, इट इज कैरिंग द इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस, दैट इलेक्ट्रिकल इंपल्स विल जॉइन द विल एब्सोल्युटली ट्रिगर द depolarization of the muscle fiber. मतलब muscle fiber के membrane पे there is exchange of the electrolytes or ions. ठीक है, तो बोलने का मतलब ये बेटा, so that association of the motor neuron, that association of the telodendria is अभी हम लोग next unit पे पढ़ेंगे. So that association of a muscle fiber and the motor unit, motor neuron, ठीक है, that association is called as a, आपने ये बचपन में ये पढ़ा होगा, बचपन मतलब 10th standard में कौन सा पढ़ा होगा, synapse, right? एक synapse क्या है बेटा, it is a junction between two neurons. Correct, हमने synapse को पढ़ा था, junction between two neurons. But यहाँ पे दो neuron नहीं है, यहाँ पे एक neuron है और दूसरा muscle fiber है. Right? So here it will become neuromuscular junction. So the special type of synapse में दो component है, एक presynaptic knob होता है जो एक axon का end होता है, फिर एक post synaptic knob होता है जो dendrites के ends होते हैं. Right? मतलब dendrites के starting point बोल दो. So throughout this particular neuron there is electrical impulse. At this junction there is release of certain there is release of neurotransmitters. ये neurotransmitters will bind on the postsynaptic knob और वापस यहाँ पे electrical impulse produce होगा. तो मतलब बोलने का मतलब क्या है, electrical impulse, chemical impulse and then again electrical impulse. Right? So अब क्या हो रहा है with respect to neuromuscular junction in neuromuscular? How do these muscles receive the impulses? That is what we have to understand with the process. ठीक है? So the next concept is neuromuscular junction. Neuromuscular junction. What is it? Neuromuscular junction है क्या बेटा? It is nothing but a synaptic association. It is a synaptic association between. It is a synaptic association between a axonal end, an axonal knob, and sarcolemma. Axonal knob and sarcolemma. ठीक है, let's try and take up the diagram for this. Imagine करके एक motor neuron है. ये motor neuron ने so ये motor neuron is carrying the electrical impulses. ठीक है, now when you talk about three dimensionally बनाया, थोड़ा सा इस तरफ सामने की तरफ है. Three dimensional diagram है बेटा. ठीक है, ये पीछे की तरफ है, सामने की तरफ है. आपको ये समझ में आ रहा है? ये छोटा बनाया है जानबूझ के. ठीक है, सो नाउ वी हैव ड्रॉ दी सार्कोलेमा. तो व्हाट वी हैव ड्रॉन हियर, आप ये इमेजिन कर सकते हैं कि ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है. ठीक है, ये इलेक्ट्रिकल इंपल्स लाने वाला तुम्हारा एक्सॉन है, एक्सॉन ब्रांच आउट हो गया, दिस हैज बिकम एक्सॉनल नॉब्स.
ठीक है, दीज एक्सोनल नॉर्म्स आर इन कॉन्टेक्ट विद दी सार्कोलेमा। सार्कोलेमा क्या बेटा? प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ठीक है, तो ये सार्कोलेमा के आसपास, दिस सार्कोलेमा का इनवर्ड इमेजिनेशन इज कॉल्ड एज टी ट्यूब्यूल। ये क्या है? दिस इज योर टी ट्यूब्यूल, लेट्स लेबल इट एंड लेबल इट लेटर। ठीक है, अब टी ट्यूब्यूल का काम क्या है? टी ट्यूब्यूल जो चार्जिंग है, मतलब मैं आपको ये बोल रहा हूं दैट इलेक्ट्रिकल इंपल्स यहां तक आया, इस जंक्शन में देयर इज केमिकल स्टिमुलस एंड दैट इज केमिकल इंपल्सेस, और ये केमिकल इंपल्स विल अगेन ट्रिगर इन इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस इनसाइड दी सेल, सो दैट दी एक्टिन एंड मायोसिन की फाइबर्स कॉन्ट्रैक्ट, मतलब स्लाइड होंगे एक दूसरे के ऊपर, जिसके वजह से कॉन्ट्रैक्शन होगा। सो इट इज अ प्रॉपरली ऑर्केस्ट्रेटेड स्टेप। इलेक्ट्रिकल इंपल्स आया, इलेक्ट्रिकल इंपल्स यहां पर खत्म होता है, then again here it would be chemical impulse, this chemical impulse will again stimulate an electrical impulse within the cell, that is muscle fiber। ठीक है, और ये muscle fiber के अंदर फिर और chemical processes चालू होंगे, जिसके वजह से the sliding will take place, sliding of the filaments will take place, leading to sliding filament theory। sliding filament theory में locomotion movement में पढ़ेंगे। तो स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी के वजह से दी एक्टिन एंड मायोसिन विल स्लाइड ओवर ऑन टॉप ऑफ ईच अदर, जिसके वजह से टोटलिटी में देयर इज मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन। सो हियर वी आर टॉकिंग अबाउट सिंगल सिंगल सेल अभी तक। अब इमेजिन करके ऐसी सिंगल सेल के अंदर वाले प्रोटीन्स कॉन्ट्रैक्ट होंगे तो का पूरा मसल इन यूनाइसन इट विल कॉन्ट्रैक्ट। कूल, सो लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड। और ये जो हमारे टी ट्यूब्यूल है, टी ट्यूब्यूल के आसपास होते हैं, टी ट्यूब्यूल के आसपास होते हैं सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम। अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल ऑफ सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम हियर। ठीक है, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर होते हैं, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर होते हैं कैल्शियम। तो हियर इन मसल फाइबर्स सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम होल्ड्स अ इंपॉर्टेंट फंक्शन। सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम या फिर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का मतलब फंक्शन क्या है? प्रोटीन सिंथेसिस। क्यों? क्योंकि इसमें राइबोसोम्स अटैच्ड होंगे। स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का फंक्शन क्या है? लिपिड सिंथेसिस। तो दोनों का पैकेज ही होता है इन द गॉल्गी। दिस यू विल स्टडी इन योर द चैप्टर कॉल्ड एज सेल। बट यहां पे स्पेसिफिकली व्हेन यू टॉक अबाउट सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम, द सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम हैज अनदर इंपॉर्टेंट फंक्शन एंड दैट इज स्टोरेज ऑफ कैल्शियम आयंस। Now, calcium ion plays a very important role in muscle contraction. अगर calcium ions कम रहे, ज़्यादा रहे, तो the muscle contraction will not take place efficiently. So, calcium का storehouse है, मतलब जब ही requirement होगी, तो calcium यहाँ से बाहर निकलेगा, और जब इनका काम हो गया, calcium वापस इसके अंदर चले जाएगा. Very clear? So, let's try to label them and then we'll try to understand what is happening and then we'll try to write that down entirely. Cool? तो यहां से क्या आया बेटा तुम्हारा? यहां से आया तुम्हारा इलेक्ट्रिकल इंपल्स। ठीक है, दिस इलेक्ट्रिकल इंपल्स, ये इलेक्ट्रिकल इंपल्स की वजह से क्या हुआ? एट द नेक रीजन। ठीक है, एट द नेक रीजन ऑफ द एक्सॉन्स देयर विल बी सर्टेन, यहां पे मैं की लिखूंगा बेटा। ठीक है, ये जो है कैल्शियम की, दो जगह पे कैल्शियम लग रहा है। ठीक है, नाउ ट्राई टू अंडरस्टैंड। इलेक्ट्रिकल इंपल्स आया तो एट द जंक्शन, एट द नेक, जहां से एक्सोनल एंड चालू होता है, देयर यू विल हैव सर्टेन मेम्ब्रेन ट्रांसपोर्ट प्रोटीन्स फॉर चैनल कैल्शियम, ट्रांसपोर्ट चैनल्स फॉर कैल्शियम। ठीक है, तो होता क्या है, राइट टू अंडरस्टैंड, बिकॉज द इलेक्ट्रिकल इंपल्स, बिकॉज ऑफ द इलेक्ट्रिकल इंपल्स फ्रॉम द एक्सटर्नल इंटरस्टीशियम देयर विल बी इन्फ्लक्स ऑफ कैल्शियम। ठीक है, तो कैल्शियम आया अंदर, बहुत सारा कैल्शियम आया। अब ये कैल्शियम की वजह से क्या होगा? बिकॉज ऑफ दिस कैल्शियम देयर विल बी वेसिकल्स। जो वेसिकल्स है, वेसिकल्स के अंदर क्या है बेटा? न्यूरोट्रांसमीटर्स। दीज वेसिकल्स आर पुश्ड टुवर्ड्स द पेरिफेरी लीडिंग टू एक्सोसाइटोसिस। ये वेसिकल्स के अंदर क्या है? ये वेसिकल्स के अंदर है न्यूरोट्रांसमीटर्स। Example of neurotransmitters is acetylcholine. Acetylcholine is a very primitive neuron, okay? But acetylcholine is a very basic and very important muscle neurotransmitter. ठीक है? तो इसके अंदर क्या है बेटा? आपके neurotransmitters. Neurotransmitters कौन सा? Acetylcholine.
ठीक है। और सार्कोलेमा में, सार्कोलेमा के ऊपर देर आर स्पेशलाइज्ड लिगैंड गेटेड चैनल्स, ये भी ट्रांसपोर्ट प्रोटीन है बेटा, दीज आर चैनल प्रोटीन, अंडरस्टैंड, ऐसे ढेर सारे चैनल प्रोटीन होंगे। Now these channel proteins are called as ligand gated channels. अब यहाँ पे ligand का मतलब क्या है? Ligand is any particular external moiety. कोई भी एक particular group है या कोई भी एक particular chemical molecule है जो externally लगता है, that is called as a ligand. ठीक है? So now try to understand. Whereas here the calcium gated channel is a voltage gated channel. देखो ये ऐसा, ये जो channels का काम क्या बेटा? These are nothing but tunnel proteins. अब tunnel protein क्या होता है? मेम्ब्रेन के ऊपर देयर आर स्पेसिफिक टाइप ऑफ ग्लोब्यूलर प्रोटीन्स जिसके बीच में ओपनिंग्स होती है, जिसके बीच में मतलब इट इज नथिंग बट अ पैसेज, ठीक है। द टनल प्रोटीन विद सर्टेन स्टिमुलस विल क्रिएट अ हाइड्रोफिलिक, अब देखो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ना, तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज हाइड्रोफोबिक, प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज हाइड्रोफोबिक, राइट। तो जैसे ही यहां इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे, जैसे इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन हाइड्रोफोबिक है, तो अगर कोई मॉलिक्यूल को एंटर करना है, सो इट हैज टू क्रिएट हाइड्रोफिलिक चैनल्स। सो जो प्रोटीन्स है, जो ग्लोब्यूलर प्रोटीन्स है, दे विल क्रिएट अ टनल, ठीक है। और ये टनल के थ्रू, एक ओपनिंग के थ्रू, एक पोर के थ्रू, द कंटेंट्स फ्रॉम आउटसाइड टू इनसाइड विल, द मूवमेंट ऑफ द कंटेंट्स फ्रॉम आउटसाइड टू इनसाइड विल टेक प्लेस, और फ्रॉम इनसाइड टू आउटसाइड विल टेक प्लेस, ठीक है। बट फॉर एवरी ओपनिंग ऑफ द चैनल प्रोटीन और एवरी ओपनिंग ऑफ द टनल प्रोटीन यू रिक्वायर स्टिमुलस। अभी यहां पे कैल्शियम की इनफ्लक्स, कैल्शियम की एंट्री फ्रॉम आउटसाइड इंटरस्टीशियम से अंदर आने के लिए यू रिक्वायर स्टिमुलस एंड दैट इज गिवन बाय वोल्टेज, ठीक है। बट यहां पे तो वोल्टेज है नहीं, यहां पे तो केमिकल्स है। अब ये गेट, अब यहां पे क्या होगा बेटा, ये गेट को खुलने के लिए यू रिक्वायर अ केमिकल, हेंस दैट कॉल्ड इज लिगैंड गेटेड चैनल एंड देयर इज, दिस इज कॉल्ड एज वोल्टेज गेटेड चैनल। सो यहां पे वोल्टेज गेटेड कैल्शियम चैनल है, देयर इज यहां पे लिगैंड गेटेड सोडियम चैनल। आई टोल्ड यू सोडियम प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल, सोडियम प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन डीपोलराइजेशन। व्हाट डू यू मीन बाय डीपोलराइजेशन? इट इज नथिंग बट प्रोसेस ऑफ जनरेटिंग एक्शन पोटेंशियल और इलेक्ट्रिकल इंपल्स, ठीक है बेटा। तो जैसे ही कैल्शियम की वजह से ये सारे जो वेसिकल्स है, दोस वेसिकल्स विल बी पुश्ड टुवर्ड्स द पेरिफेरी और कुछ वेसिकल्स विल फ्यूज विद द प्लाज्मा मेम्ब्रेन, देयर बाय लीडिंग टू रिलीज ऑफ द न्यूरोट्रांसमीटर्स। तो ये न्यूरोट्रांसमीटर्स यहां से बाहर निकलेंगे। सो जैसे ही न्यूरोट्रांसमीटर्स साइनेप्टिक क्लेफ्ट में भर जाएंगे, व्हाट इज दिस साइनेप्टिक क्लेफ्ट? सो न्यूरोट्रांसमीटर साइनेप्टिक क्लेफ्ट में भर गए एंड दीस न्यूरोट्रांसमीटर्स विल नाउ बाइंड टू द लिगैंड गेटेड चैनल। ठीक है, ये टनल जो लाल कलर की टनल प्रोटीन्स आपको दिख रही है, दैट इज लिगैंड गेटेड चैनल जो दिख रही है आपको, that has to open and that will only open when a ligand will come in by. So here the ligand stands for, ligand is acetylcholine. So acetylcholine jaise release hoga wo start to bind ho jayega, aur jaise hi acetylcholine bind hota hai to this tunnel protein, the tunnel opens up. jaise hi tunnel khulta hai there will be influx of sodium. Sodium bahar se andar aayega cell ke andar. Because of the T tubule, देखो T tubule अंदर तक जा रहा है,
अगर ऊपर का लेयर ऊपर का मेम्ब्रेन चार्जिंग होगा तो टीटीपी की वजह से अंदर भी चार्जिंग अप होगा और अंदर दी मसल्स विल शो कॉन्ट्रैक्शन बिकॉज ऑफ दी स्लाइडिंग ऑफ दी सो स्लाइड सब रामधारी क्यों हो रही है जस्ट सो दैट इंटरनली दी नॉन सेल्युलर कॉम्पोनेंट दैट इज एक्टिन एंड मायोसिन की जो फिलामेंट्स है दे शुड स्लाइड. अब ये केमिकल प्रोसेस है ना बेटा, ये तो सेल्युलर प्रोसेसेस है बट स्लाइडिंग इज प्योरली केमिकल प्रोसेस. एक प्रोटीन दूसरे प्रोटीन के ऊपर स्लाइड कर रहा है बट ये स्लाइडिंग के लिए भी कोई एक स्टिमुलस चाहिए. बॉडी वर्क्स ऑन द प्रिंसिपल ऑफ स्टिमुलस है ना. आप खाना खाओगे तभी जाकर योर स्टमक विल स्टार्ट वर्किंग या दैट इज चर्निंग. सो बॉडी वर्क्स ऑन दैट पर्टिकुलर प्रिंसिपल ऑफ स्टिम्यूलस. सो हर एक चीज के लिए स्टिम्यूलस है विद रिस्पेक्ट टू दिस. सो जैसे ही सोडियम का इन्फ्लक्स हुआ डीपोलराइजेशन, सो नाउ व्हाट विल हैपन दिस कैल्शियम फ्रॉम दी सारकोप्लाज्मिक रेटिकुलम विल बी रिलीज्ड. अब ये कैल्शियम जाकर बाइंड होगा टू ट्रोपोनिन सी माने कैल्शियम. सो द कैल्शियम विल बाइंड, कैल्शियम विल बी रिलीज्ड और कैल्शियम जाकर बाइंड होगा टू ट्रोपोनिन सी. जैसे ही ट्रोपोनिन सी पे बाइंड होगा स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी एंड मसल कॉन्ट्रैक्शन टेक्स प्लेस. ठीक है, चलो हम लेबल करते हैं और उसके बाद हम उसका प्रोसेस लिखेंगे पूरा का पूरा. देन वी विल ट्राई टू ये और अच्छे से समझ जाएगा आपको. ठीक है, व्हाट इज दिस? दिस इज अ मोटर न्यूरॉन. व्हाट आर दीज? यहां पर बना रहा हूं की व्हाट इज दिस वोल्टेज गेटेड कैल्शियम चैनल. ठीक है, लिगैंड गेटेड सोडियम चैनल. ठीक है, व्हाट इज द रेड डॉट इंडिकेटिंग? ना रेड डॉट तो नहीं, ब्लैक डॉट. व्हाट इज ब्लैक डॉट इंडिकेटिंग? लिगैंड और न्यूरोट्रांसमीटर. लिगैंड और न्यूरोट्रांसमीटर एसिटाइलकोलीन. ठीक है, व्हाट इज ग्रीन इंडिकेटिंग? कैल्शियम प्लस टू. चलो अब लेबल करें. ओके, सो दिस इज द मोटर न्यूरॉन. ये क्या है? दिस इज द प्रीसिनैप्टिक नॉर्म. Presynaptic knob, also called as telodendria. ठीक है, what is this? This is sarcolemma. ठीक है, what is this? Sarcoplasmic reticulum. Sarcoplasmic reticulum. And what is this? T-tubules. ठीक है, so let's try to list down the process. Mechanism of muscle contraction. चलो, where did we start from? We started up from motor neuron. ठीक है, so first step क्या लिखेंगे? Action potential. मैंने आपको बताया action potential क्या है बेटा. Action potential is nothing but electrical impulse. Action potential ट्रांसमिटेड
action potential is transmitted through motor nerve, या motor neuron. Step number one. फिर अगर time अगर continue करके हम उधर लिख देंगे, ठीक है? Step number one. And after that, what do we write? Action potential is transmitted through motor neuron. उसके बाद AP, that is action potential causes influx की जगह पे हम एक और वर्ड लिखेंगे, action potential causes opening of voltage gated calcium channels. ठीक है, उसके बाद क्या लिखेंगे हम, दिस इज स्टेप नंबर टू. ठीक है, देन देयर विल बी इनफ्लक्स ऑफ कैल्शियम प्लस टू नियर टीलोडेंड्रिया. व्हाट इज टीलोडेंड्रिया? टीलोडेंड्रिया इज द एंड ऑफ एक्सॉन. ठीक है, टीलोडेंड्रिया, इनफ्लक्स ऑफ कैल्शियम इन द टीलोडेंड्रिया. उसके बाद क्या लिखेंगे, Ca plus 2 का जो इनफ्लक्स है, इनफ्लक्स ऑफ Ca plus 2 लीड्स टू सेंटेंस को थोड़ा सा रिफ्रेम करते हैं. ठीक है, फोर्थ पॉइंट इज The vesicles containing neurotransmitters is pushed towards the periphery. Pushed towards the periphery of telodendria. ठीक है, न्यूरोट्रांसमीटर दैट इज एसिटाइल कोलीन इज रिलीज्ड इन द synaptic cleft. ठीक है, न्यूरोट्रांसमीटर एसिटाइलकोलीन इज रिलीज्ड इन द synaptic cleft. नेक्स्ट पॉइंट, ACH दैट इज एसिटाइलकोलीन बाइंड्स विद लिगैंड गेटेड सोडियम चैनल. ठीक है, एसिटाइलकोलीन बाइंड्स विद लिगैंड गेटेड सोडियम चैनल. ठीक है, नाउ व्हाट हैपेंस आफ्टर एज सून एज एसिटाइलकोलीन बाइंड्स विद द लिगैंड गेटेड सोडियम चैनल, क्या होगा? ओपनिंग. देखो, binds with the ligand gated channel, तो एक step skip करते, क्यों लिखना बार-बार? So there will be, क्या लिखेंगे? There will be influx of sodium ions into the sarcoplasm. ठीक है, next step इधर continue करें, मैं एक बार erase कर रहा हूँ बेटा. Influx of sodium into the sarcoplasm, जिसके वजह से क्या होगा? 8th point is
डीपोलराइजेशन ऑफ सार्कोलेमा, डीपोलराइजेशन ऑफ सार्कोलेमा, ठीक है, सार्कोलेमा का डीपोलराइजेशन अंदर बच जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट इज डीपोलराइजेशन इज कैरीड टू द इंटीरियर्स ऑफ द सेल, कैरीड टू द इंटीरियर्स ऑफ द मसल फाइबर, वाया टी ट्यूब्यूल, ठीक है, वाया टी ट्यूब्यूल। नेक्स्ट पॉइंट, टी ट्यूब्यूल के बाद क्या होगा, टी ट्यूब्यूल से जैसे ही इलेक्ट्रिकल मतलब टी ट्यूब्यूल जैसे ही चार्ज अप हो जाएगा तो दी सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम से वापस कैल्शियम निकलेगा। कैल्शियम दो जगह पे लग रहा है, एक तो इलेक्ट्रिकल इंपल्स पहुंचाने के लिए लग रहा है, दूसरा ये जो कैल्शियम है व्हिच इज रिमूव्ड फ्रॉम द सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम दैट इज टेक्निकली ब्रिंगिंग अबाउट मसल कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है। सो टी ट्यूब्यूल के बाद क्या होगा, रिलीज ऑफ कैल्शियम फ्रॉम सार्कोप्लाज्मिक, रिलीज ऑफ कैल्शियम फ्रॉम सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। कैल्शियम बाइंड्स विद ट्रोपोनिन सी, कैल्शियम बाइंड्स विद ट्रोपोनिन सी ऑफ द थिन फिलामेंट, ठीक है। जैसे ही कैल्शियम थिन फिलामेंट पे बाइंड होता है फिर क्या हो रहा है, 12th पॉइंट इज स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी, स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी, एंड स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी की वजह से होगा मसल कॉन्ट्रैक्ट्स, मसल कॉन्ट्रैक्ट्स, ठीक है। सो दिस इज द एंटायर प्रोसेस ऑफ मसल कॉन्ट्रैक्शन। एक्शन पोटेंशियल आया, एक्शन पोटेंशियल ने वोल्टेज के कैल्शियम चैनल को ओपन किया, एंड उसके बाद कैल्शियम का इन्फ्लक्स हुआ द पीनोड एंटर किया। Because of this calcium, the vesicles are pushed towards the periphery, and जैसे ही vesicles periphery पे आएंगे, via exocytosis, they will release the acetylcholine into the synaptic cleft, और ये acetylcholine जाकर bind होगा to the certain receptors, ठीक है? और जैसे ही it binds to certain receptors, सोडियम का इन्फ्लक्स होगा लीडिंग टू द नेक्स्ट पूरा प्रोसेस, डीपोलराइजेशन ऑफ सार्कोलेमा लीडिंग टू डीपोलराइजेशन ऑफ द टी ट्यूब्यूल, डीपोलराइजेशन ऑफ द टी ट्यूब्यूल कॉजेस रिलीज ऑफ कैल्शियम फ्रॉम द सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम से जैसे कैल्शियम निकला इट विल बाइंड टू द ट्रोपोनिन सी, ठीक है। तो ये हो गया मेरा मसल कॉन्ट्रैक्शन। अब मसल रिलैक्सेशन का क्या प्रोसेस होगा, मसल रिलैक्सेशन का प्रोसेस क्या है, ये जो ट्रोपोनिन सी का कैल्शियम है, जैसे ही दिस कैल्शियम रिमूव्स और दिस कैल्शियम लीव्स द ट्रोपोनिन सी, अगेन द मसल गेट्स बैक टू इट्स ओरिजिनल रिलैक्स्ड स्टेट। सो यहां पे दिस कैल्शियम प्लेज अ वेरी मेजर इंपॉर्टेंट रोल फॉर मसल कॉन्ट्रैक्शन। जब तक कैल्शियम नहीं आएगा बेटा मसल कॉन्ट्रैक्ट नहीं करेगा, ठीक है। सो दैट इज विद रिस्पेक्ट टू स्केलेटल मसल्स इनकम्प्लीट, हमको स्केलेटल मसल्स में ये सब चीजें पढ़नी थी, एंड दैट इज ऑल वी कंप्लीटली अंडरस्टूड स्केलेटल मसल्स एंड मसल कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है। मसल रिलैक्सेशन का प्रोसेस आप खुद से घर पे से लिख लोगे, कैसा लिखना है कुछ भी नहीं लिखना है आपको, ट्रोपोनिन डिसोसिएशन ऑफ ट्रोपोन, डिसोसिएशन ऑफ कैल्शियम फ्रॉम ट्रोपोनिन सी, कैल्शियम इज पुश्ड बैक इनटू द सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम एंड मसल रिलैक्स, ठीक है। सो दैट एंड्स विद स्केलेटल मसल्स। नाउ व्हाट वी हैव टू अंडरस्टैंड इज स्केलेटल मसल्स के बाद वी हैव टू स्टार्ट अप विद समथिंग कॉल्ड एज स्मूथ मसल्स। ठीक है, चलो लेट्स गेट स्टार्टेड विद स्मूथ मसल्स।
So the next type of muscle which we have to talk about is smooth muscle. Smooth muscle में ज़्यादा नहीं पढ़ना है हमको. Smooth muscle में हमको सिर्फ उसके characteristic feature पढ़ने हैं और types पढ़ने हैं दो. And then last topic for muscles is cardiac muscles. ठीक है? चलो second type. स्मूथ मसल्स. व्हाट इज स्मूथ मसल ऑल्सो कॉल्ड एज? स्मूथ मसल इज ऑल्सो रेफर्ड टू एज अनस्ट्राइटेड और अनस्ट्राइट और विसरल मसल्स. ठीक है, कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या होगा? कैरेक्टरिस्टिक फीचर, सो दीज सेल्स स्पिंडल शेप सेल्स होंगे बेटा. ठीक है, सो पहला कैरेक्टरिस्टिक फीचर इज दे आर स्पिंडल शेप. स्पिंडल शेप सेल्स, ठीक है, एंड देन दे हैव अ सेंट्रली प्लेस्ड न्यूक्लियस. सेंट्रली प्लेस्ड न्यूक्लियस, ठीक है, एंड दे आर यूनिन्यूक्लिएटेड. सो पहली प्रॉपर्टी क्या है? स्पिंडल शेप. सेकेंड प्रॉपर्टी क्या है? दे आर सेंट्रली प्लेस्ड न्यूक्लियस. थर्ड प्रॉपर्टी क्या है इनका? दैट दे आर यूनिन्यूक्लिएटेड. यूनिन्यूक्लिएटेड, ठीक है. फोर्थ पैटर्न है दे आर अनस्ट्राइटेड. दे शो क्रिस्प क्रॉस, मतलब यहां पे मसल फाइबर द आर्किटेक्चर द इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ द स्मूथ मसल सेल्स आर कंप्लीटली डिफरेंट. अगर मैंने स्ट्राइटेड मसल्स की बात की तो वहां पे दे आर लाइंग ऑन टॉप ऑफ ईच अदर, बट यहां पे कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन कौन करवा रहा है? कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन इज ब्रॉट अबाउट बाय एक्टिन एंड मायोसिन ओनली, बट द अरेंजमेंट ऑफ एक्टिन एंड मायोसिन इज कंप्लीटली लिटिल डिफरेंट. ठीक है, कैसा है एक्टिन एंड मायोसिन? दे आर अरेंज्ड इन अ क्रिस क्रॉस पैटर्न. आई गिव यू अ डायग्राम ऑन दैट पर्टिकुलर पॉइंट. ठीक है, दे यूनिन्यूक्लिएटेड and they do not show any type of striations, right? They are associated, they form the visceral organs. So ये major मेरे points हैं which we need to understand. ठीक है, ये तीन major characteristic points हैं. Now when you talk about the myofibrils are arranged. Myofibrils are arranged in a criss-cross pattern. Myofibrils are arranged in a criss-cross pattern. ठीक है? Hence, because of this criss-cross pattern, they do not show any type of striations. For example, अगर मैंने आपको ये बताना है, एक मसल से ले लेते हैं हम. ये एक मसल से ले, ये मसल से रिलैक्स्ड है. ठीक है, इसके अंदर जो मायोफाइबरल्स होंगे दे विल बी अरेंज्ड इन दिस पैटर्न ऐसे क्रिस क्रॉस. ठीक है, दिस इज रिलैक्स्ड. अब कॉन्ट्रैक्टेड सेल कैसा दिखेगा आपको? कॉन्ट्रैक्टेड कैसा दिखेगा बेटा? दिस इज हाउ इट अपीयर्स.
So this is a muscle cell which is contracted. ठीक है, so smooth muscles, this is how they are present. अब और क्या properties है? They are involuntary. They don't work under your will. They are automatically working. They are involuntary. ठीक है. Specifically, when you talk about muscles of your GI tract, muscles of your gastrointestinal tract, मतलब आपके digestive system के जो muscles हैं, they show a property called as autorhythmicity. Autorhythmicity. They show autorhythmicity. Autorhythmicity is referring to a property where contraction, relaxation, ये ऐसे चलते रहेगा. But skeletal muscles भी ये property नहीं है. अगर मैं contract करके रखूँ bicep को, तो मैं contract करके बहुत time तक रख सकता हूँ. But this is not a property for GI tract. अगर ऐसा, for example, जैसे आपने खाना खाया, so there is a process called as peristalsis which takes place. Peristalsis क्या हो रहा है? It is rhythmic contraction relaxation. What do you mean by peristalsis? It is rhythmic contraction relaxation of any muscular tube. मतलब घूम फिर कर बात यह है कि खाना अगर यहाँ पे है तो this particular muscles will contract. ठीक है, नीचे और ऊपर नीचे और ऊपर का ट्यूब का डायमीटर विल बी इक्वल. Whereas यहाँ पे डायमीटर इंक्रीजेस बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ द फूड. अब क्या होगा, धीरे धीरे यहाँ नीचे का डायमीटर खुलेगा और ये फूड विल बी पुश्ड डाउन एंड दिस विल अगेन कम बैक टू इट्स नॉर्मल. जहां पे ऑलरेडी फूड था वो कम बैक्स टू रिलैक्स स्टेट. तो ऐसे फूड नीचे आ गया तो ये कॉन्ट्रैक्ट हो गए, ऊपर रिलैक्स हो गए. अब ये फूड नीचे जाएगा तो ये रिलैक्स हो जाएंगे, ये कॉन्ट्रैक्ट हो जाएंगे. सो दिस अगेन अ रिदमिक पैटर्न, ऑटो रिदमिसिटी. खुद से एक रिदमिक पैटर्न फॉलो करते हैं. अगर ये रिदमिक पैटर्न फॉलो नहीं करते तो अपना खाना कहीं तो अटक जाता, राइट? सो अटक जाता और वो भी नहीं हो पाता, बट दैट डज नॉट टेक प्लेस, राइट? इवन इन योर लार्ज इंटेस्टाइन, इवन इन योर स्मॉल इंटेस्टाइन, द फूड एंड द एक्सक्रीटा इज एब्सोल्युटली गेटिंग मूव्ड. एंड लार्ज इंटेस्टाइन एक्सक्रीटा दैट द स्टूल्स मूव करते रहते हैं. Whereas in the small intestine and in the stomach, contraction and relaxation is associated with churning in the stomach, and also jo undigested cheeze hai wo large intestine se nikal jati hai. But through the process of absorption, small intestine se bhi food aage ke direction mein move karte rahenge beta, because of autorhythmicity. Theek hai? So these are a few properties with respect to smooth muscles. The spindle shape, centrally placed nucleus, they are uninucleated, and the myofibers are arranged in a crisscross pattern. They are involuntary and they are autorhythmicity. Cool. But इनको भी electrical impulse तो चाहिए brain का. Electrical impulse के बिना कोई भी muscle काम नहीं करेगा. ठीक है, except for heart muscles. Heart को भी electrical impulse चाहिए, but heart has this property of generating its own electrical impulse. So heart के पास खुद का दिमाग है. But when you talk about the muscles of the GI tract, muscles of the urinary bladder, muscles of the gall bladder, इनके पास खुद का मतलब they have to depend on the electrical impulses coming from your brain. ठीक है? So now let's try to understand types of skeletal types of smooth muscles. ठीक है? Now, type of smooth muscle, there are two major types of smooth muscle. One is called as single unit smooth muscle, and the other is called as multi-unit smooth muscle. ठीक है, single unit smooth muscle and multi-unit smooth muscle. ठीक है, एक छोटा सा डायग्राम लेते हैं, देन वी ट्राई टू अंडरस्टैंड कि इसका मतलब सिंगल यूनिट क्यों बोला है, इसका मतलब मल्टी यूनिट क्यों बोला है. डायग्राम से आपको समझ आ जाएगा. ठीक है, डायग्राम बना लो मेरे साथ ही फटाफट.
So what we have drawn is smooth muscle groups. Smooth muscle cells के groups बनाए. हमने characteristics बाद में लिखेंगे. ठीक है? अब nerve impulse बनाएंगे. Nerve एक there is one single nerve which is carrying electrical impulse. और यही nerve इधर जाएगा. The same nerve will go to मतलब technically बोलने का मतलब ये है. Imagine करो if one particular this is what is this? This is a motor nerve. Your motor neuron. ठीक है? So one motor neuron is carrying the electrical impulse, and the same motor neuron का electrical impulse reaches the entire smooth muscles. मतलब जैसे ही electrical impulse आया, it reaches the smooth muscles. Via the same nerve और same neuron, ठीक है? तब इस सबको एक ही type की electrical impulse मिल रही है, सबको एक type का electrical impulse मिल रहा है, and hence because they are receiving one type of electrical impulse, they will contract in unison, they will contract as a single unit. मतलब electrical impulse आया, ऐसा तो नहीं होगा बेटा कि सिर्फ ऊपर वाला region contract होगा, नीचे नहीं होगा, because electrical impulse तो same neuron लेके आ रहा है. ठीक है, so the muscles will contract in unison, muscles will contract together or in unison in a group as a single unit. इसलिए इसको बोलेंगे single unit smooth muscle. So जब एक muscle fiber, एक muscle cell myocyte बोलेंगे, एक myocyte contract होगा, तो बाकी सब भी contract होंगे. क्यों contract होंगे? Because it is the same motor neuron which is carrying the electrical impulse. Whereas here, this story is a little different. So यहाँ पे एक न्यूरॉन आया, ये electrical impulse दे रहा है, ये दूसरा आया, so here in this particular case there are several multiple neurons. मतलब यहाँ पे these muscles are arranged in groups, correct? और ये groups में there are several different type of muscle or different type of nerves which are innervating the muscle fiber. So common sense है कि ये साथ में एक ये पांचों के पांचों group जितने भी आपके पांच group हैं, हाँ पांच के पांच group एक साथ में contract होंगे, right? होंगे तो ये इतना contract होगा. जब जरूरी नहीं है कि जब this particular group is contracting, the other will also contract. Whereas there it is 100% we are sure that all the entire group of the muscle cells, bunch of the muscle cells are contracting because there is only one single nerve. Whereas here there are multiple nerves, hence the muscles will not contract in unison, they will contract in different groups. ठीक है? Hence they are called as multi-unit smooth muscles. Are we understanding this much? So, चलो इसका definition भी clear कर दिया. Single unit smooth muscle क्या है बेटा? Single unit smooth muscles are the smooth muscles which contract. Smooth muscles which contract together or in unison as a single unit. That is here, it is the muscle cell which contracts in separate groups. Muscles which contract in separate groups or multi groups. ठीक है, दूसरी प्रॉपर्टी लिखेंगे हम. This is the first property. This is the second property. First property of this section. Second property यहाँ लिखेंगे हम. A single motor neuron innervates. Single motor neuron innervates the group of muscles. The group of muscle cells. ठीक है, whereas यहां पे muscles might be
innervated. Muscles might be innervated by more than one nerves or neurons for that particular matter. Neuron can happen. More than one neuron. This is the reason why they are called as single unit, and this is the reason why they are called as multi unit. ठीक है, चलो थर्ड पॉइंट एग्जाम्पल लिखते हैं। अब सिंगल यूनिट स्मूथ मसल मसल्स के एग्जाम्पल्स क्या होंगे? एग्जाम्पल्स आर जीआई ट्रैक, मसल्स ऑफ जीआई ट्रैक, यूरिनरी ब्लैडर, गॉल ब्लैडर एक्सेट्रा। ठीक है, क्योंकि जीआई ट्रैक में ऐसा नहीं होगा बेटा कि ऊपर वाला कॉन्ट्रैक्ट होगा, नीचे वाला कॉन्ट्रैक्ट नहीं होगा, ऐसा कभी नहीं होता। ठीक है, व्हेन यू टॉक अबाउट पेरिस्टाल्सिस, कि इफ आई टोल्ड यू यहां पे फूड है, तो यहां पे द एंटायर मसल्स हैव कॉन्ट्रैक्टेड टू इंक्रीज द ल्यूमेन, करेक्ट। अब हर एक मसल सेल हैज कॉन्ट्रैक्टेड, ऐसा कभी नहीं होगा कि इतना सेक्शन रिलैक्स रहेगा, ऐसा नहीं होगा बेटा। ठीक है, मतलब इतना ये ऐसा डायमीटर इंक्रीज हुआ, ये इस तरफ से ऐसा इंक्रीज हुआ है। सो बोलने का मतलब ये है कि ऐसा कभी नहीं होगा कि एक सेक्शन इज नॉट रिसीविंग इंपल्स, दे आर रिसीविंग इंपल्स इन टोटलिटी एंड दे विल कॉन्ट्रैक्ट टुगेदर। सो दैट इज नॉट द केस विद रिस्पेक्ट टू मसल्स ऑफ योर ब्लड वेसल्स। जो ब्लड, बिकॉज ब्लड वेसल्स में प्रेशर इज ऑलवेज वेरिंग, यहां पे इट इज नॉट वेरिंग, इट इज इट फॉलोज अ यूनिफॉर्मिटी। और ये भी जीआई ट्रैक, यूरिनरी ब्लैडर, ऐसा कभी नहीं होगा कि ऊपर वाले मसल्स कॉन्ट्रैक्ट हो रहे, नीचे वाले नहीं हो रहे। कॉन्ट्रैक्ट अगर होगा यूरिनरी ब्लैडर तो साथ में होगा। ठीक है, यूरिनरी ब्लैडर, गॉल ब्लैडर एंड जीआई ट्रैक, व्हेयर इज हियर मसल्स ऑफ योर ब्लड वेसल्स। अब ब्लड वेसल्स में प्रेशर, जो ब्लड प्रेशर है दैट इज वेरिएबल, इट इज नॉट ऑलवेज कॉन्स्टेंट। So, ये वेरिएबल प्रेशर की वजह से, ये वेरिएबल प्रेशर की वजह से जरूरी नहीं है दैट द मसल्स हैव टू बी कॉन्ट्रैक्टेड एट वन पर्टिकुलर पॉइंट ओनली। एक बार प्रेशर है, एक बार नहीं है, है ना? तो सो देयर इट इज नॉट रियली रिक्वायर्ड टू मेंटेन टाइप ऑफ यूनिफॉर्मिटी विद रिस्पेक्ट टू कॉन्ट्रैक्शन। सो लेट्स ट्राई टेक अप द एग्जांपल्स फॉर दिस। इधर लिखते हैं muscles of blood vessels, iris, erector pili muscles and uterine muscles। See, यहाँ पे स्कूप से काम कहाँ पे तुम्हारे बॉडी में, उसके एग्जाम्पल्स मिल गए आपको। ठीक है, so that is all with respect to, मतलब देखो भी मसल्स ऑफ द ब्लड वेसल, आयरस इज आल्सो एसोसिएटेड विद रिस्पेक्ट टू द इंटेंसिटी ऑफ द लाइट। सो आयरस में दो बैंड ऑफ मसल्स है, दो राउंड्स ऑफ मसल्स है, एक रेडियल मसल्स है और एक सर्कुलर मसल्स है। सो जरूरी है कि दोनों साथ में कॉन्ट्रैक्ट हो। ठीक है, इरेक्टर पिलाई मसल इज रेफर टू एज द गूज़बम्प्स मसल्स, मतलब आपके स्किन के नीचे देयर आर बंचेस, ऐसे ग्रुप ऑफ मसल सेल्स व्हिच आर अटैच्ड टू द हेयर फॉलिकल्स। When you get excited or when you get shocked, when you get electrocuted or extremely happy, extremely touched, तो you feel goosebumps, है ना? रोंगटे खड़े हो जाते हैं। रोंगटे खड़े क्यों होते हैं? Because hair follicles के साथ attached एक छोटा सा muscle group which is called erector pili, right? तो ये erector pili contract होगा जिसकी वजह से there will be a deflection of the hair strand। तो जरूरी है क्या कि सारे 90 डिग्री पे खड़े रहते हैं या सारे 70 डिग्री पे खड़े रहते हैं, है ना? तो कुछ रीजन आपके जो इरेक्टर पिलाई मसल है उसके कुछ रीजन आपके 30 डिग्री पे हो सकते हैं, मतलब हेयर फॉलिकल कुछ 60 डिग्री पे हो सकते हैं, है ना? इट डिफर्स ऑन दैट पर्टिकुलर फैक्टर। यूटराइन मसल्स इज द मसल्स ऑफ द यूटरस। अब व्हेन यू टॉक अबाउट कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन ऑफ द यूटराइन मसल का कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन विल लीड टू डिलीवरी ऑफ द चाइल्ड। ठीक है, तब ऐसा नहीं पूरा का पूरा यूटरस एक साथ कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता बेटा। ठीक है, नहीं तो पूरा का पूरा यूटराइन, यूटरस के मसल्स एक साथ कॉन्ट्रैक्ट होंगे तो बेबी विल एब्सोल्युटली गेट सफोकेटेड, राइट? तो ये प्रोसेस धीरे धीरे ऑर्केस्ट्रेट होता है, मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन चालू होता है धीरे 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 एंड द बेबी इज पुश्ड आउटसाइड।
Is that very clear on that particular point? So हमारा मसल ये सब हो गया है, मसल होती ब्लड सेल्स एक्सेट्रा एक्सेट्रा, सिंगल यूनिट एंड मल्टी यूनिट स्मूथ मसल्स। ठीक है बेटा, एक छोटी सी करेक्शन हमको करना है, ये यूट्राइन मसल्स जो है, यूट्राइन मसल्स विल कम हियर, बिकॉज यूट्राइन मसल्स का जो कॉन्ट्रैक्शन है दैट इज ऑर्केस्ट्रेटेड विद रिस्पेक्ट टू सर्टेन हार्मोन एंड दैट हार्मोन इज ऑक्सीटोसिन। हार्मोन के इन्फ्लुएंस में काम कर रहा है तो एक साथ काम कर देता है। ठीक है, दैट इज विद रिस्पेक्ट टू स्मूथ मसल्स। वी आर ओनली लेफ्ट विद वन सेक्शन ऑफ द चैप्टर, दैट इज कार्डियक मसल्स। कार्डियक मसल में ज्यादा नहीं पढ़ना है, कार्डियक मसल में हमको छोटा सा एक सेक्शन पढ़ना है। फंक्शन आपको समझ गया इसके, है ना, आईरिस का फंक्शन क्या है, इसका फंक्शन क्या है, ब्लड वेसल्स का फंक्शन प्रेशर मैनेज करना है, मसल ऑफ द आईरिस का काम है, प्यूपिल दैट इज आंखों का विंडो, प्यूपिल की डायमीटर को एडजस्ट करना है, इरेक्टर पिलाई इज एसोसिएटेड विद पाइलो इरेक्शन इज द मेडिकल टर्म फॉर गूज़बम्प्स, है ना। तो नेक्स्ट टाइम जब आप ये बोलते हो ना कि रोंगटे खड़े हो गया, तो उसका मेडिकल टर्म क्या है, आई हैड अ पाइलो इरेक्शन। ठीक है, जीआई ट्रैक पेरिस्टाल्सिस, यूरिनरी ब्लैडर, यूरिनेशन, है ना, यूट्राइन मसल्स, डिलीवरी, gallbladder contraction because of which the bile is released into the duodenum। ठीक है, तो ये हो गया मेरा pattern, ये हो गया the section with respect to smooth muscles। ठीक, so the last topic for today is cardiac muscles। ओके, चलो, the third type of muscle is cardiac muscles। अब cardiac muscle को हमने अलग section में क्यों पढ़ा है? Because cardiac muscles are always only seen in heart। अब heart एक specialized muscle है, heart एक specialized muscular organ है। ठीक है, तो when you talk about organogenesis of your organs, सबसे पहला functional organ to be formed is heart। मतलब टेक्निकली आफ्टर योर मतलब टेक्निकली विद इन द 9 मंथ्स 10 डेज पीरियड ऑफ द जेस्टेशन, मतलब ड्यूरिंग द जो बच्चे की इंट्रा यूटराइन डेवलपमेंट हो रही है फीटस की, उस पर फर्स्ट मंथ आफ्टर 30 डेज फर्स्ट मंथ द हार्ट इज फॉर्मड एंड इट स्टार्ट्स फंक्शनिंग। मतलब आप इमेजिन कर लो, राइट फ्रॉम द फर्स्ट मंथ ऑफ योर लाइफ टू द लास्ट ब्रेथ ऑफ योर लाइफ, the heart is the only and only organ which is constantly doing contraction relaxation। मतलब technically ये एक ऐसे super power वाले muscles हैं, एक ऐसे super energy वाले muscles हैं which have not got tired। Now धीरे धीरे because of your lifestyle changes and because of your metabolic diseases ऐसा हो सकता है कि heart की conditioning कम हो जाएगी, but ये एक ऐसा motor है, एक mechanical motor है जो right from your first month to last breath तक ही चालू है। ठीक है, और ये मोटर को कोई, ये मशीन को कोई सर्विसिंग की रिक्वायरमेंट नहीं होती। अगर आप गाड़ी की देखो तो गाड़ी की मोटर की भी सर्विसिंग की रिक्वायरमेंट है, बट दिस इज वन बायोलॉजिकल मोटर व्हिच डज नॉट रिक्वायर एनी सर्विसिंग, करेक्ट। सो हाउ व्हाई एंड हाउ आर दे सो सुपर, व्हाई हाउ आर दे मेंटेनिंग दैट पर्टिकुलर रेजिस्टेंट टुवर्ड्स फटीग, व्हाई आर दे
नॉट गेटिंग टायर्ड, बाकी सारे मसल्स टायर्ड हो जाते हैं। अब फटीग रेजिस्टेंस तो तुम्हारे स्मूथ मसल के पास भी नहीं है, ऐसा कभी नहीं होता कि यूरिनरी ब्लैडर के मसल्स हैव स्टॉप कॉन्ट्रैक्ट, कभी नहीं होगा। जीआई ट्रैक के मसल्स हैव स्टॉप कॉन्ट्रैक्ट, बट अगर मैं स्केलेटल मसल्स की बात करूं, स्केलेटल मसल्स हैव फटीग रेजिस्टेंस, दे डोंट हैव फटीग रेजिस्टेंस। और फटीग का मतलब समझते हो टायर्ड, तो स्केलेटल मसल्स गेट टायर्ड इजीली, मतलब थोड़ा सा भी काम करो बोलते हैं पैर दुख रहा है, हाथ दुख रहा है ना, 5 किलो के वजन लेके चलते रहो तो आपके हाथ दुखेंगे, फिर आप ये हाथ से ही हाथ करेंगे, दैट मींस द मसल्स आर गेटिंग टायर्ड वेरी इजीली, करेक्ट। फॉर एग्जांपल आई विल टेल यू वन इंस्टेंस, मतलब ऐसा होता है कि अगर नए नए आप जिम जाते हो तो ताओ में बहुत सारी एक्सरसाइज कर लेते हो, बट यू डोंट अंडरस्टैंड द आउटकम, बट ट्रेनर आपको बोलता है कि धीरे करो, आराम से करो, कल कर लेना, बट नहीं, पहले दिन गया, वो पहले दिन की जोश तो रहती है, बट पहले दिन की जोश जोश आप कर लेते हो, बट घर जाने के बाद एब्सोल्युटली यू आर नॉट एबल टू मूव, मसल एक रिकवरी फेज में चले जाते हैं, राइट। आई रिमेंबर आई वाज डूइंग दिस बाइसेप एक्सरसाइज एंड मेरे हाथ ऐसे अकड़ गए थे, लिटरली इट वाज जस्ट लाइक महालक्ष्मी, सो लिटरली ऐसे अकड़ गए थे कि आई वाज नॉट एबल टू इरेज द बोर्ड, राइट। सो दैट इज अ क्लियर इंडिकेशन दैट योर मसल्स, these skeletal muscle cells are getting tired, but ऐसा कभी नहीं होता कि आँखों के muscles tired हो गए, ना iris के muscles tired हो गए, blood vessels tired हो गए, ऐसा कभी नहीं होता, they have stopped contracting. When the muscle gets tired, they will stop contracting. यही होता है तुम्हारे body के exercise के साथ, body के muscles के साथ. But when you talk about the muscles, the urinary bladder, ऐसा कभी नहीं होगा कि urinary bladder has got tired. And अगर urinary bladder tired हो जाता कि बेटा तो गए, है ना, वैसे कभी नहीं होता बेटा कि यूरिन बाहर निकलेगा या नहीं या एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो हार्ट इज अ स्पेशलाइज्ड ऑर्गन जिसके मसल्स इतने स्ट्रॉन्ग हैं, इतने इतने पावरफुल हैं दैट दे आर वर्किंग कंटिन्यूअसली विदाउट अ ब्रेक, राइट। एंड दे शो दिस प्रॉपर्टी ऑफ कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन, ऑटो रिथमिसिटी इनमें भी है, कॉन्ट्रैक्शन के बाद रिलैक्सेशन, कॉन्ट्रैक्शन के बाद रिलैक्सेशन, सो दिस प्रोसेस की वजह से हमारी हार्ट बीट की साउंड आती है धक धक, है ना, माधुरी दीक्षित के लिए धक धक है, बट फॉर मेडिकल टर्म्स वी विल कॉल इट एज लब डब। सो कॉन्स्टेंटली लब डब साउंड आते रहता है, एंड दैट लब डब साउंड इज ऑल्सो ड्यू टू, ये तो हम लेटर चैप्टर्स में पढ़ेंगे, दिस लब डब साउंड इज इंडिकेटिव ऑफ हार्ट बीट, करेक्ट, एंड हार्ट बीट इज ड्यू टू मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द हार्ट मसल्स, ठीक है। तो कार्डियक मसल का हम डायग्राम बना लेते हैं, उसकी प्रॉपर्टीज बाद में लिख लेंगे। कार्डियक मसल की जो प्रॉपर्टी है ना बेटा, वो स्मूथ मसल की प्रॉपर्टी और स्ट्राइटेड मसल प्रॉपर्टी, दोनों की प्रॉपर्टीज को मिक्स करके हम लिखेंगे, ठीक है। मतलब इट हैज द प्रॉपर्टी ऑफ बोथ स्ट्राइटेड मसल्स एंड ऑल्सो स्मूथ मसल्स, ठीक है। सो लेट्स टेक अप द डायग्राम फॉर दिस। ठीक है, सो अगेन दीज आर मसल सेल्स, बट डिफरेंस क्या है कि ये सेल्स के पास दिस पर्टिकुलर मसल्स दे विल हैव ब्रांचेस, सो दीज मसल्स आर ब्रांच्ड। प्रॉपर्टीज बाद में बनाने के लिखने के बाद में पहले हम डायग्राम बनाते हैं।
they will have a centrally placed nucleus. And like ये दोनों किसकी प्रॉपर्टी थी, किसकी प्रॉपर्टी थी, स्मूथ मसल की प्रॉपर्टी थी सेंट्रल न्यूक्लियस न्यूक्लियस, बट स्केलेटल मसल में हमने बोला था पेरिफेरल न्यूक्लियस बट मल्टी न्यूक्लिएटेड, बट इज हियर वेयर यूनि न्यूक्लिएटेड है ना, देखो ये एक सेल है, बट इज दिस इज अ जंक्शन, व्हाट इज इंटरकनेक्टेड डिस्क, देयर इज जंक्शन एंड द जंक्शन बिटवीन टू सेल्स दैट इज टू इंडिविजुअल सेल्स इज कॉल्ड एज इंटरकनेक्टेड डिस्क. और इंटरकनेक्टेड डिस्क है क्या, इट इज नथिंग बट अनयूजुअल थिकनिंग ऑफ द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. यहां पे प्लाज्मा मेम्ब्रेन बहुत ज्यादा थिक हो गई है, हेंस इट इज अपीयर इट अपीयर्स टू बी अ डार्कली स्टेन्ड रीजन एंड इट्स कॉल्ड एज इंटरकनेक्टेड डिस्क. ठीक है, और स्ट्राइएटेड मसल्स की जैसे इनके पास ये प्रॉपर्टी है दैट दे आल्सो शो स्ट्राइएशंस, दे आल्सो शो अल्टरनेट डार्क एंड लाइट बैंड्स. वापस मैं आपको कंटिन्यूअसली बोल रहा हूँ कि मैं पूरा इस पर नहीं बनाऊंगा, आपको बनाना है बाकी के, क्योंकि मुझे कंटाला आता है बेटा. एक ही चीज डाइजेस्ट होता ना, आप घर पे बना सकते हो, समझ में आ गए. सो दिस इट आल्सो शोज स्ट्राइएशंस लाइक स्केलेटल मसल्स. सो लेट्स ट्राई टू लेबल द प्रॉपर्टी. दिस इज फर्स्ट प्रॉपर्टी, क्या है, centrally placed nucleus, uninucleated. What is this? This is intercalated disc. Intercalated disc. What is intercalated disc? Is unusual thickening of plasma membrane. Unusual thickening of plasma membrane. ठीक है, unusual thickening of plasma membrane. Apart from this, what do they also show? They also show certain striations. ठीक है, let's write down the properties. पहली प्रॉपर्टी क्या थी, सेंट्रली प्लेस्ड न्यूक्लियस. दूसरा प्रॉपर्टी क्या है, यूनिन्यूक्लिएटेड. तीसरी प्रॉपर्टी क्या है, इंटरकनेक्टेड डिस्क. फोर्थ प्रॉपर्टी क्या है, दे शो स्ट्राइएशंस. सो हेंस दे आर स्ट्राइएटेड, हेंस दे आर आल्सो रेफर्ड टू एज स्ट्राइएटेड इनवॉलंटरी मसल्स, स्ट्राइएटेड इनवॉलंटरी मसल्स. ठीक है, फोर्थ प्रॉपर्टी. फिफ्थ प्रॉपर्टी हम लिखेंगे, उसके बाद हम लिखेंगे ब्रांचेस. इधर लिख देंगे फिफ्थ प्रॉपर्टी में, व्हाट आर दीज, दीज आर ब्रांचेस, हेंस दे आर ब्रांच्ड. ये फिफ्थ प्रॉपर्टी है. ठीक है, ये ब्रांचेस इनके बीच में क्या होता है, देयर विल बी कनेक्टिव टिश्यू. Okay. So they are branched. ये भी लिख लिया हमने. ठीक है. Gap junctions are seen. In intercalated discs. Gap junctions are seen in intercalated discs. ठीक है.
गैप जंक्शन हमने बताया था, गैप जंक्शन हम ऑलरेडी पढ़ लिया है. व्हाट इज गैप जंक्शन? गैप जंक्शन इज एसोसिएटेड एंड फैसिलिटेटिंग द मूवमेंट ऑफ सर्टेन मटेरियल्स जानबूझ के. यहां पे से मूवमेंट किसका होगा? इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस का. ठीक है, आयंस का मूवमेंट होगा और आयंस के वजह से इलेक्ट्रिकल इंपल्स बन रही है. ठीक है, सिक्स्थ प्रॉपर्टी है दे आर ऑटोरिदमिक. मायोजेनिक. मायो का मतलब क्या है? मसल. जेनिक का मतलब क्या है? जेनरेशन. सो व्हाट डू यू मीन बाय मायोजेनिक? इट इज अ प्रॉपर्टी इन विच द मसल्स Muscles produce their own impulse. ठीक है, so they are myogenic. यही है मैंने आपको बताया था कि हार्ट में हम पढ़ेंगे सर्कुलेशन. हार्ट का भी खुद का हार्ट, मतलब हार्ट के अंदर एक पेसमेकर है. That pacemaker is associated to produce electrical impulses. ठीक है, so they are myogenic. इसके बाद नेक्स्ट और क्या प्रॉपर्टीज बची है मायोजेनिक? नेक्स्ट इज दे आर इम्यून टू फटीग. दे विल नेवर गेट फटीग. ठीक है, दे आर ओनली इनवॉलंटरी. लास्ट दे आर प्रेजेंट इन हार्ट एंड large blood vessels and at points of where the large blood vessel enters or exits हार्ट. ठीक है, सो दैट एंड्स विद आर मस्क्यूलर टिश्यू. दो लेक्चर में हमने मस्क्यूलर टिश्यू खत्म कर ली है और मुझे लगता है एक लेक्चर में अपना नर्वस टिश्यू खत्म हो जाएगा. ठीक है बेटा, सो द चैप्टर गेट्स ओवर हियर विद रिस्पेक्ट, नॉट हियर, द मस्क्यूलर टिश्यू गेट्स ओवर हियर. ठीक है, so I will see you in the next class. That is all for today. Take care of yourself. Bye bye. God bless you.